today we'll be talking about the most unnecessary tech stuff. Basically the most unnecessary pointless hardware that you could buy. RGB SSD, RGB PSU, RGB चेयर. मतलब क्या करोगे ये सब RGB करके और दिखेगा भी नहीं आपको. आप तो स्क्रीन पे देखने वाले हो. कंपनी को बस बेचना है, लाइटें भर के आप खरीदे जा रहे हो. Enough of that rant. But पैसा बर्बाद करना है तो कोई अच्छी चीज में कर लो यार. PSU के फैन तो आपको दिखने भी नहीं वाला है, depending on your case. Now unless lifting your case and seeing some LEDs makes you super happy, do not waste your money on something like that. Now next up is 12,000 DPI का माउस. टेक्निकली ये एक फीचर होता है, बट करोगे क्या इसका? ट्राई भी करोगे यूज करने के, यूज नहीं कर पाओगे. मतलब क्लिक करना होगा कश्मीर पे, आप क्लिक करोगे तमिलनाडु पे, इतना ज्यादा मूवमेंट होगा. और इतने हाई DPI पे कोई खेल सकता है कुछ भी? नॉट गेट फूल्ड बाय मार्केटिंग दोस्तों. नाउ नेक्स्ट अप, अ DVD राइटर और अ प्लेयर. क्या राइट कर रहे हो? क्या लोगे राइट? 10 GB की होती है कोई हाई डेफिनेशन मूवी, क्या राइट करना? इट्स सो पॉइंटलेस. इसकी पॉइंटलेसनेस की हद इतनी हो चुकी है कि ऑफ द लास्ट 4 years of new case launches that we've seen, no case manufacturer adds a DVD writer as a feature. मतलब ये भी देख लो, नहीं होता है दोस्तों, नहीं, मत खरीदो ये. Next one is 8K graphic cards and consoles. Wait, these actually don't exist, but the marketing hype around them was insane. 3090 launch के टाइम, PS5 के टाइम, Xbox के टाइम, ये सारे 8K कर रहे थे. 8K मतलब कौन सा गेम 8K चल रहा है दोस्तों? बता दो जरा. ये सारे मिलके हमको बना रहे हैं बस. मत बनो, ऐसा कुछ हार्डवेयर नहीं होता जो 8K चलवा लेगा. Now the next category is RAM coolers. Now you might be scrolling for parts for your new PC. Hopefully you'll be buying from us, and it's entirely logical to think that you would have needed this. मतलब GPU का कूलर है, CPU का कूलर है, तो RAM भी इंपॉर्टेंट है, उसका कूलर क्यों नहीं है? Well, उसकी जरूरत नहीं होती है. मॉडर्न DDR4 RAM is rated up to 81 degrees of use. मतलब कोई डैमेज होने से पहले 81 डिग्री तक जा सकता है. ऑन एन एवरेज 40 के पार कभी जाता ही नहीं है. नाउ अनलेस फ्रॉम सम वियर्ड रीजन यू आर सुपर ओवरक्लॉकिंग योर रैम, तब भी आपको नहीं लगेगा, क्योंकि वैसे तो आपका सिस्टम बूट ही नहीं होने वाला सुपर ओवरक्लॉक करने में. सो या, होप वी सेव्ड सम मनी एंड गिव यू सम कॉमन सेंस on not to spend money on useless parts. For any other questions, do get in touch with us on our socials. And yeah, thank you for watching.